जाना है हंसेश्वरी मंदिर। वहाँ पे एक पुराना किला है, वो राजा महाराजा का, सूर्यापन हम कर लेते हैं। चलो, सेफ टाइप सेफ लाइफ। बहुत दिन बाद आज मौका मिला है सोलो राइड करने का, तो आज कैसे छोड़ दे, बस निकल चलो और कुछ नहीं। कहीं कहीं लगता नहीं है कैसे घूम जाएंगे। ब्यूटीफुल पीपल्स, आई एम कमिंग। आप तो बोल रहे धीरे चलो, कहाँ धीरे चलो, हम तो धीरे ही है। सुबह सुबह राइड करने का मजा कुछ अलग होता है, जो नॉर्मल जब विंटर पड़ जाए तो और भी अच्छा लगता है। थोड़ा बहुत अच्छा तो महसूस हो रहा है अभी भी, देखते हैं। बहुत दिन बाद ब्लॉग कर रहा हूँ यार, कुछ गलती हो जाए तो माफ करियो। ठंड लग रहा है थोड़ा बहुत। आ गया रतना में, चलो मेरा रोड नहीं, इधर से ही जाएंगे, गेट शायद गिरा हुआ है। ठीक है, मेरे को एक गैस दे दो अंकल जी, पूरा का पूरा भरा हुआ है, सबके सब, एक भी खाली नहीं है। क्या पता उधर खड़े कुछ बंदे ऐसे ही करे, मैंने सोचा प्राइज लेने के लिए करे, तो बच्चे कैसे क्रॉस कर देते हैं, इसीलिए कहते अच्छा सेफ ड्राइव सेफ लाइफ, आराम से चलाइए। कभी जल्दी चलाने के चक्कर में ठोक दिया होता है। अपने लिमिट से चलाइए, हमेशा लिमिट से। ठंडे ठंडे मौसम, चलिए भैया जी,
चल रहा है इधर ब्लॉक जो है एक सामने एक नहीं लगा दिया मजा आ गया। मुझे जब पिछले बार मैं जब मारा हो गया था तो कितने मुझे कहा भैया ब्रेक करते हो ये इस बार बदलना सोचो यार, हम क्लाउडिंग से टाइम को सेफ्टी के लिए हम तो हो क्या हम मोटे ब्लॉगर तो बच्चे को बोला देखो बेटा मैं रेस नहीं करता, तो घूमता हूँ ब्लॉगिंग करता हूँ और कुछ नहीं, आप लोगों को एंटरटेनमेंट करता हूँ बस। बहुत बढ़िया ये रात पड़ी है, बहुत बढ़िया। यहाँ पे गाड़ी पार्क कर देते हैं। कुछ लिखा हुआ है देख लीजिए, समय सूची कब कहाँ कितने बजे से पूजा होता है सब कुछ। मंदिर खुला रहता है 7 बजे से दोपहर 12:30 बजे बड़ा तक, आफ्टरनून में 4 बजे से संध्या 7 बजे तक। हम तो आ गए यहाँ, अब देखते हैं क्या होता है। वाओ बहुत बढ़िया जगह है। ये है मंदिर, बहुत अच्छा लग रहा है यार। क्या होता है यहाँ पे, सब पूजा होता है, पूजा होता है। वाह बहुत बढ़िया लग रहा है यार। वाह हम ऐसे उतर गए। ये क्या है? वाह बहुत अच्छा लग रहा है। हम यहाँ पे आए, ये मतलब बहुत बढ़िया लग रहा है हमको। लग रहा है जैसे ऐसे शांत बैठे रहे, बहुत अच्छा है। मतलब अगर कोई हॉलीडे में कोई टाइम नहीं मिला, कुछ नहीं, ऐसे आ जाओ, टाइम ज़्यादा नहीं लगता यहाँ पे आने में। 1 घंटे के अंदर, अब ऑफिशियल टाइम है 1 घंटा है, आप 50-55 में आ जाओगे, 50-55 मिनट में। बहुत बढ़िया जगह, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। ऐसे बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा। चलो यहाँ पे मंदिर कैसे होता है आपको और दिखाते हैं। ये देखिए छोटा सा पूजा का जगह है। बहुत बढ़िया। मुझे तो अच्छा लग रहा है, बहुत
बहुत दिन बाद टूर करने का मज़ा मिल गया। लोग कहते हैं 100 चलाओ 150 चलाओ, मतलब 100 किलोमीटर कुछ नहीं है, 150 किलोमीटर कुछ नहीं है। अरे यार जैसे भी है टूर है भाई। अब ये नहीं समझ में आता है लोग ऐसे क्यों रिएक्ट करते हैं टूर के लिए। अरे जितना चलाना है चलाओ ना यार, इसमें क्या जाता है। अगर आपको लग रहा है कि हाँ मैं 50 में चला पाऊँगा, 20 किलोमीटर चलाऊँगा, तो कुछ नहीं, चलाओ। घूमना है, बस घूमना है, अपने मन को शांत रहकर बस घूमना है और कुछ नहीं। बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे। देखो ये क्या बना हुआ है, ये सब बहुत बढ़िया है, मुझे तो अच्छा लग रहा है। कहाँ ये क्या है, किस चीज़ का चिड़िया जैसा लग रहा है। ये देखो ये भी मज़ा आ रहा है। बहुत दिनों बाद यहाँ पे बहुत शांत है, यहाँ पे बहुत शांत है, बहुत शांत। ऐसे जगह दिखने में बहुत कम मिलते हैं, इतना शांत है। मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है। वो देखो कबूतर उड़ गया। बहुत धूप अच्छा लग रहा है सुबह सुबह। ये विटामिन डी होता है ना, वो शरीर में जाना चाहिए, बस और कुछ नहीं। ऐसे लेट गया। हाँ अब ठीक है। अभी इस महीने में देखते हैं और कहाँ जा पाए। अभी मेरा पढ़ाई स्टार्ट हो जाएगा पर कल से, तो आज लास्ट डे टाइम निकला तो मैं आ गया। बस चाहता हूँ और भी सामने आ जाए, मुझे अच्छा लगता है। शायद ये जो अपर पोर्शन है, ये अपर पोर्शन जो है ऊपर का, शायद कुछ था ब्लड निकला हुआ है, कुछ था तो नहीं है। चलिए मंदिर बहुत अच्छा लग रहा है, मुझे तो बहुत बढ़िया लग रहा है। मैं अभी यहाँ से निकल रहा हूँ। घूमना हो गया, देखा, बहुत अच्छा लगा। बहुत बढ़िया जगह है, शांत है, बहुत अच्छे से टाइम पास हो गया। 2 घंटे सुबह 8 बजे निकले थे, 8 नहीं 8:15 के टाइम निकले थे, तो अभी ओह शिट, फिर से मुझे ग्लव्स खोलना पड़ेगा। यही दिक्कत है, ये टच काम नहीं कर रहा सही से। नेविगेशन ऑन, मेरा राइट इज ऑन। अभी बहुत गर्मी लग रहा है। चलो चले, जय माता। चलो मंदिर होके जाते। जो अभी शादी या कुछ है यहाँ पे, शायद शादी है। हाँ शादी है। दुल्हन अच्छी है, चलो शादी हो गई। ओह व्हाट अ बोट। मंदिर, बाय बाय बाय। चलो ईशा सेतु ब्रिज, मजा तो आ गया, लेकिन अभी
निकलने वाला है। मुझे तो लेफ्ट साइड जाना है, मुझे उस साइड जाना है, जाना है, जाना है। अरे अब जाना है क्या? मुझे एक गाड़ी का ये कलर बहुत पसंद आया, ये वाली बहुत मस्त कलर है। इसका क्या है? सुजुकी सेलोरेक्स, सुजुकी सेलोरेक्स, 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 सेलोरेक्स। Oh, whoa, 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 whoa. What is this? Oh my God. Oh, गाड़ी चला रहा है। चलो, क्या हो गया इधर? Oh my God. खत्म हो गया पूरा। Oh my God, what a view! Amazing, top class, top class, top class, top class, top class view। घूम के दिखा दे रहा हूँ, टॉप क्लास व्यू। ऐसे व्यू कभी नहीं जा। चलो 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 चलो। Oh my God! देखो भाई लोग, एक बात बोल रहा हूँ, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करना, शेयर करना और सब्सक्राइब जरूर करना। सब्सक्राइब करना मस्ट है और साथ में बेल आइकन दबाना। एनफील्ड को, वो वाली एनफील्ड को अच्छे से मॉडिफाई किया, बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी लगी मुझे। ओह शिट, अभी मेरा रुकना है यहाँ पे और कुछ नहीं, जब तक स्टार्ट नहीं होता। भूख लगे यार। अभी मुझे जाना है अंजनदा के घर, अंजनदा के घर जाना है। स्टार्ट